दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे फार्मेसी के यूट्यूब चैनल पर। प्लीज़ वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए आज हम बात करेंगे बलगम वाली खांसी के बारे में। इसके लक्षण की बात करें तो इसमें बहती या भरी हुई नाक, खांसी में खून, गले में खराश, स्वर बैठना, घबराहट, सांस लेने में तकलीफ। अब इसके उपचार की बारे में बात करेंगे। इसमें टैबलेट जेथ्रिन दिन 500 mg दिन में एक बार, सिरप एस्कोरिल LS 10 ml दिन में 3 बार और टैबलेट म्यूसिनेक 600 mg दिन में 2 बार। ऐसी मेडिकल जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।